सुखोई 57 और अमेरिका के F-35 फाइटर जेट के बीच मुकाबला अब और भी जबरदस्त हो गया है, क्योंकि अब इन दोनों की कीमतें सामने आ चुकी हैं। अगर हम F-30 की बात करें तो इसकी एक यूनिट की अधिकतम कीमत करीब 115 मिलियन डॉलर तक जा सकती है। वहीं रूस का सुखोई Su-57 एक यूनिट की कीमत लगभग 45 से 50 मिलियन डॉलर के बीच है। यानी कीमत के मामले में F-35 Su-27 से लगभग 2 गुना महंगा है। अब मान लीजिए भारत सरकार इन फाइटर जेट्स को खरीदने का फैसला करती है और उसे 110 एयरक्राफ्ट लेने हैं, तो F-35 की कुल कीमत हो सकती है करीब 12,650 मिलियन डॉलर, जबकि Su-57 की कीमत होगी लगभग 4,950 मिलियन डॉलर। तो सिर्फ खरीदने की बात करें तो Su-57 भारत के लिए एक सस्ता ऑप्शन हो सकता है, लेकिन सिर्फ खरीदना ही सब कुछ नहीं होता। इन फाइटर जेट्स की मेंटेनेंस यानी देखभाल भी बहुत महंगी होती है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर भारत F-35 को चुनता है तो इसकी लाइफ टाइम कॉस्ट लगभग 100 बिलियन डॉलर तक पहुंच सकती है, जबकि Su-57 की मेंटेनेंस कॉस्ट इससे काफी कम मानी जाती है। लेकिन भारत को सिर्फ कीमत देखकर फैसला नहीं करना चाहिए, बल्कि टेक्नोलॉजी, परफॉर्मेंस और हमारी एयरफोर्स की जरूरतों को ध्यान में रखकर ही सही ऑप्शन चुनना चाहिए। तो दोस्तों, अब सवाल आपसे, क्या भारत को F-35